ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆମ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଓଡ଼ିଆ ଟ୍ରିକ୍ସକୁ ଅନେକ ଅନେକ ସ୍ୱାଗତ। ଯଦି ଆପଣମାନେ ଅପକମିଂ ଟିଚିଂ ଏକ୍ଜାମ୍ ଲାଇକ୍ ବିଏଡ୍, ହାଇସ୍କୁଲ୍ ଟିଚର୍, ୱେଷ୍ଟେଟ୍, ଜୁନିୟର୍ ଟିଚର୍ ଏସବୁ ଏକ୍ଜାମ୍ ପାଇଁ ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରୁଥିବେ, ଭିଡ଼ିଓକୁ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଦେଖିବେ। ଏଇ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମେ ରେସ୍ପିରେସନ୍ ବିଷୟରେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ହାଇସ୍କୁଲ୍ ଟିଚର୍ ବା ୱେଷ୍ଟେଟ୍ର ମେନ୍ସ ଏକ୍ଜାମ୍ ପାଇଁ ସେଥିରେ ଯେଉଁ ବାୟୋଲୋଜିର ଗୋଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଚାପ୍ଟର୍ ହେଉଛି ରେସ୍ପିରେସନ୍, ଏଇଟା ହେଉଛି ପାର୍ଟ ୱାନ୍। ଭିଡ଼ିଓ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଦେଖିବେ। ଯଦି ଭିଡ଼ିଓ ପସନ୍ଦ ଆସିବ ଡେଫିନେଟଲି ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବେ, ସାଙ୍ଗସାଥିମାନଙ୍କୁ ତ ସେୟାର କରିବେ। ଆଉ ଯଦି ମ୍ୟାଟେରିଆଲ ସବୁ ଫ୍ରିରେ ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରିବାକୁ ଚାହୁଁଥିବେ, ଆମ ଟେଲିଗ୍ରାମ ଗ୍ରୁପ୍ ଏଇଠି ଭିଡ଼ିଓ ଡେସ୍କ୍ରିପସନ୍ରେ ଲିଙ୍କ୍ ଅଛି, ପାଇଯିବେ, ଯାଇକି ଜଏନ୍ କରନ୍ତୁ। ସବୁ କିଛି ଫ୍ରିରେ ଆପଣ ପାଇବେ। ବହୁ ଜଲ୍ଦି ଗୋଟେ ଅପକମିଂ ହାଇସ୍କୁଲ ଟିଚର୍ ବା ୱେଷ୍ଟେଟ୍ ଏକ୍ଜାମ୍ ପାଇଁ ଆପଣ କେମିତି ବାୟୋଲୋଜିରେ ଫୁଲ୍କୁ ଫୁଲ୍ ସ୍କୋର କରିବେ ଗୋଟେ ଭିଡ଼ିଓ ଆସିବ, ଆଉ ଡେଫିନେଟଲି ସେଇଟା ହେଲ୍ପ ହେବ। ଅପେକ୍ଷା କରିକି ରହିବେ, ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିକି ରଖିବେ। ଫାଷ୍ଟ ଯିବା ରେସ୍ପିରେସନ୍। ମୁଁ କ'ଣ କରିଛି ନା ପଏଣ୍ଟ ବାଇ ପଏଣ୍ଟ ମେନସନ୍ କରିଛି, ଆପଣ ଫାଷ୍ଟ ବୁଝିନେବେ। ଆଉ ଯଦି ପାରିବେ ଆପଣ ଦୁଇ ତିନିଟା ବୁକ୍ ପଢ଼ୁଥିବେ, ଆଉ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓ ସହିତ କିଛି କନସେପ୍ଟ ମିଶେଇକି ନିଜେ ନୋଟ୍ କରିବେ। ଯଦି ନୋଟ୍ ବି ନ କରିପାରୁଛନ୍ତି, ଏ PDF ମୁଁ ଟେଲିଗ୍ରାମ ଗ୍ରୁପ୍ରୁ ପାଇଯିବେ। ଫାଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍, ପ୍ରତ୍ୟେକ ଜୀବ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ଲିଭିଂ ଅର୍ଗାନିଜିମ୍, ଏଭ୍ରି ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲଙ୍କର କ'ଣ ଅଛି ଗୋଟେ ଲାଇଫ୍ ସ୍ପାନ୍ ଅଛି। ଲାଇଫ୍ ସ୍ପାନ୍ ମାନେ କ'ଣ ନା ଜୀବନ କାଳ, ସିଏ ଜନ୍ମ ହେଉଛି ମରୁଛି। ମନେକର ସିଏ ଜନ୍ମ ହେଲା, ତା'ର କ'ଣ ହେଇଛି ନା ବାର୍ଥ ହେଲା, ଆଉ ତା'ର ଡେଥ୍ ହେଇଗଲା। ଏଇ ବାର୍ଥରୁ ଡେଥ୍ ଭିତରେ ଯେତିକି ସମୟ ତାକୁ ଜୀବନ କାଳ ବା ଲାଇଫ୍ ସ୍ପାନ୍ କହନ୍ତି। ପ୍ରତ୍ୟେକ ଜୀବ ତା'ର ଜୀବନ କାଳ ଭିତରେ ଭେରିୟସ୍ ଟାଇପ୍ର ଆକ୍ଟିଭିଟି କରୁଛି, ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଆକ୍ଟିଭିଟି କରୁଥାଏ। ଯେମିତି ଗୋଟେ ହେଉଛି ଡାଇଜେସନ୍, ତା'ର ଖାଦ୍ୟ ହଜମ ହେଉଛି, ଫୁଡ଼୍ ଇନଟେକ୍, ସେ ଖାଦ୍ୟ ଖାଉଛି, ତା ସହିତ ରିପ୍ରଡ଼କ୍ସନ୍ ସେ କରୁଛି। ଏମିତି ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ପ୍ରକ୍ରିୟା ସିଏ କରିଥାଏ, ସେଥିମଧ୍ୟରୁ ଗୋଟିଏ ପ୍ରକ୍ରିୟା ହେଉଛି ରେସ୍ପିରେସନ୍। ମାନେ ରେସ୍ପିରେସନ୍ ଇଜ୍ ୱାନ୍ ଅଫ୍ ଦ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ବାୟୋଲୋଜିକାଲ ପ୍ରୋସେସ୍ ଅଫ୍ ଏଭ୍ରି ଲିଭିଂ ଅର୍ଗାନିଜିମ୍। ପ୍ରତ୍ୟେକ ଲିଭିଂ ଅର୍ଗାନିଜିମ୍ଙ୍କ ପାଇଁ ରେସ୍ପିରେସନ୍ଟା ହେଉଛି ଗୋଟିଏ ବାଧ୍ୟତାମୂଳକ, ଆଉ ତା ସହିତ ଗୋଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ପ୍ରକ୍ରିୟା। ତାହେଲେ ସେ ରେସ୍ପିରେସନ୍ଟା କ'ଣ ତା ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବା, ଯାହାକୁ ଓଡ଼ିଆରେ କହନ୍ତି ଶ୍ୱସନ। ଓଡ଼ିଆରେ ଆପଣ ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀରେ ପଢ଼ିଥିବେ, ରେସ୍ପିରେସନ୍ ଗୋଟେ ବିଷୟ ଅଛି, ଜୀବବିଜ୍ଞାନର ଦ୍ୱିତୀୟ ଅଧ୍ୟାୟ, ସେ ହେଉଛି ଶ୍ୱସନ, ତାରି ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବା। ପ୍ରଥମେ ସମସ୍ତେ ଜାଣନ୍ତି ପ୍ରତ୍ୟେକ ଜୀବମାନେ ଖାଦ୍ୟ ଖାଇଥାନ୍ତି। ଖାଦ୍ୟ ସମସ୍ତେ ଖାଆନ୍ତି କାହିଁକି ନା ଆମର ଖାଦ୍ୟ ଖାଇଲେ ଆମକୁ ଖାଦ୍ୟରୁ ଶକ୍ତି ମିଳେ, ଆଉ ଶକ୍ତିକୁ ଆମେ ଉପଯୋଗ କରିକି ବିଭିନ୍ନ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବାରେ ଆମକୁ କ'ଣ ହୁଏ ନା ସାହାଯ୍ୟ ହୁଏ। ସେଥିମଧ୍ୟରୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଜୀବ ମଧ୍ୟରୁ କିଛି କିଛି ଅଛନ୍ତି ଅଟୋଟ୍ରୋଫ୍, ମାନେ ସ୍ୱଭୋଜୀ। ସେମାନେ କ'ଣ କରନ୍ତି ନା ସ୍ୱଭୋଜୀ ହେଉଛନ୍ତି ଯେଉଁ ଜୀବମାନେ ନିଜର ଖାଦ୍ୟକୁ ନିଜେ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିଥାନ୍ତି, ଅନ୍ୟ ଉପରେ ସେ ନିର୍ଭର କରିନଥାନ୍ତି, ସେଇଭଳିଆ ଜୀବଙ୍କୁ ଅଟୋଟ୍ରଫ୍ କୁହାଯାଏ। ଆଉ ସେଇ ଅଟୋଟ୍ରଫ୍ ମାନେ ସେମାନଙ୍କର ଖାଦ୍ୟଟାକୁ ଯେଉଁ ପ୍ରକ୍ରିୟାରେ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରନ୍ତି, ସେଇ ପ୍ରକ୍ରିୟାଟା ହେଉଛି ଫଟୋସିନ୍ଥେସିସ୍ ବା ଆଲୋକଶ୍ଳେଷଣ। ସ୍ୱଭୋଜୀମାନେ ଆଲୋକଶ୍ଳେଷଣ ପ୍ରକ୍ରିୟା ମାଧ୍ୟମରେ ନିଜର ଖାଦ୍ୟଟାକୁ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରୁଛନ୍ତି, ଯେଉଁ ଖାଦ୍ୟକୁ ଅନ୍ୟ ଜୀବମାନେ ଗ୍ରହଣ କରିକି ଖୁସିରେ ଜୀବନଯାପନ କରୁଛନ୍ତି। ଯେମିତି ଆମେମାନେ ଉଦ୍ଭିଦମାନେ ହେଉଛନ୍ତି ଅଟୋଟ୍ରଫ୍, ସେମାନେ ଖାଦ୍ୟ ପ୍ରସ୍ତୁତ କଲେ ଆମେ ସେମାନଙ୍କର ଖାଦ୍ୟଟାକୁ ଗ୍ରହଣ କରିବା। ତାହେଲେ ସେ ଫଟୋସିନ୍ଥେସିସ୍ ପ୍ରକ୍ରିୟାରେ କ'ଣ ହେଇଥାଏ, ଅଙ୍ଗାରକାମ୍ଳ ସହିତ ଜଳର ରାସାୟନିକ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ଘଟିକି ଗ୍ଲୁକୋଜ୍ ବା ଶର୍କରା ଜାତୀୟ ଖାଦ୍ୟ, ଅମ୍ଳଜାନ ଆଉ ଜଳ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୁଏ। ଆପଣଙ୍କୁ ମନେ ରଖିବାକୁ ପଡ଼ିବ କି ଆଲୋକଶ୍ଳେଷଣ ବା ଫଟୋସିନ୍ଥେସିସ୍ ପ୍ରକ୍ରିୟାଟା କ'ଣ। ତାହେଲେ ସେଇ ଫଟୋସିନ୍ଥେସିସ୍ ପ୍ରକ୍ରିୟାରେ କ'ଣ ହେଉଛି ନା ଅଙ୍ଗାରକାମ୍ଳ ସହିତ ଜଳ ମିଶୁଛି, ମିଶିକି ଏସବୁ ଜିନିଷ ତିଆରି ହେଉଛି। ଦେଖିବେ ଗୋଟେ ରାସାୟନିକ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା, ଗୋଟେ କେମିକାଲ ରିଆକ୍ସନ୍ରେ ତାହେଲେ ଲେଖା ହେଉଛି କେମିକାଲ ଇକ୍ୱେସନ୍ ଫର୍ମରେ, ମଝିରେ ଗୋଟେ ତୀର ଚିହ୍ନ ଦିଆଯାଏ କି ନାହିଁ, ତୀର ଚିହ୍ନର ବାମ ପଟରେ ଯେଉଁମାନେ ସବୁ ଥାଆନ୍ତି ତାକୁ କୁହନ୍ତି ପ୍ରତିକାରକ ବା ରିଆକ୍ଟାଣ୍ଟ। ତାକୁ କ'ଣ କୁହନ୍ତି, ପ୍ରତିକାରକ ବା ରିଆକ୍ଟାଣ୍ଟ କୁହନ୍ତି। ତୀର ଚିହ୍ନର ଡାହାଣ ପଟେ ଯାହା ଯାହା ସୃଷ୍ଟି ହେଲା ତାକୁ ପ୍ରଡ଼କ୍ଟ ବା ଉତ୍ପାଦକ ବୋଲି କୁହନ୍ତି ବା ଉତ୍ପାଦ ବୋଲି କୁହନ୍ତି। ମାନେ ପ୍ରତିକାରକକୁ ନେଇକି ଆମେ ପ୍ରଡ଼କ୍ଟ ସବୁ ପାଇଥାନ୍ତି। ଏଇଠି ମନେ ରଖିବାକୁ ପଡ଼ିବ କି ଫଟୋସିନ୍ଥେସିସ୍ର ରିଆକ୍ଟାଣ୍ଟ ବା ପ୍ରତିକାରକ କିଏ କିଏ, ଅଙ୍ଗାରକାମ୍ଳ ଆଉ ଜଳ। ଉତ୍ପାଦକ କିଏ କିଏ, ଉତ୍ପାଦ ମାନେ କ'ଣ କ'ଣ ସୃଷ୍ଟି ହେଲା, ଗ୍ଲୁକୋଜ୍, ଅମ୍ଳଜାନ ଆଉ ଜଳ ସୃଷ୍ଟି ହେଇଛି କି ନାହିଁ।
जो खाद्य पाइले आमे माने कौन करुछंती से लिविंग ऑर्गेनिज्म डिपेंड अपॉन दिस फूड टू गेट एनर्जी फॉर वेरियस आमे जो एनर्जी दरकार पड़ुछि जो माने एनर्जीटा दरकार पड़ुछि से खाद्य पाइबा पई का ऊपर निर्भर करुछु ना आमे से ऑटोट्रॉफ मानक ऊपर निर्भर करुछु। समस्ते जानिछंती खाद्य रो ही शक्ति आसे सेटा आमे जानिछंती एनर्जी इजिली कम्स फ्रॉम फूड ताहाले रेस्पिरेशन कौन ना खाद्यरु जो प्रक्रिया रे एनर्जीटा मिली थाए ताहाकु कहंती रेस्पिरेशन ताहाले द एनर्जी लिबरेटिंग प्रोसेस फ्रॉम फूड इज कॉल्ड एज रेस्पिरेशन। ताले रेस्पिरेशन रो माने बुझिले श्वसन काहाकु कहा जाए ना खाद्यरु शक्ति निर्गत होवा प्रक्रिया को रेस्पिरेशन कहा जाए। ताहले आमे खाद्य रु शक्ति पाइगले समरे जानिचो आमे खाद्य खांती शक्ति पाइबा पई ताले शक्तिटा को प्रक्रिया रे मिले ना रेस्पिरेशन बा श्वसन प्रक्रिया रे मिले। ए रेस्पिरेशन शब्दटा को वैज्ञानिक पेप से कौन करथिले ना 1966 मसीहा रे प्रथम थर पई एटा को व्यवहार करथिले। समस्त जीव माने रेस्पिरेशन प्रक्रिया माध्यम रे निज खाद्य रु शक्ति पाई थांती एटा होची कंटीन्यूअस प्रक्रिया जीव बंचिला माने जते दिन बंचिछि सेते दिन ए कार्यटा करि हि थिबो। परीक्षा रे पढ़ी पारे द एनर्जी लिबरेटिंग प्रोसेस माने एन लिबरेटिंग माने कौन ना बाहरिबा खाद्य रु शक्ति निर्गत हबा प्रक्रियाटा को श्वसन बोली कुहा गला। सिंपल ले बुझी पारिबे श्वसन रे कौन हुए जेमिति फोटोसिंथेसिस बा आलोक शोषण रे आमे पढ़िले रिएक्शनटा सेमिति फोटोसिंथेसिस भलिया रेस्पिरेशन रो कौन केमिकल रिएक्शन टा ना केमिकल रिएक्शन होची C6H12O6+O2 तैयारी होची 6CO2 6 वाटर 6 एनर्जी। जदि आपण पूरा डायरेक्टली एटा को घोसी पकेबे कौन ना श्वसन रो रासायनिक समीकरण टी रासायनिक प्रतिक्रिया टी कौन ना ग्लूकोज सहित अम्लजान मिसिबो अम्लजान मिसिबाटा को एडिशन ऑफ ऑक्सीजन इज कॉल्ड एज ऑक्सीडेशन बा जारण। ताले खाद्यर जारण घटी की शक्ति निर्गत होउची शक्ति निर्गत हा प्रक्रियाटा रेस्पिरेशन बा श्वसन। ताले श्वसन रो एटा होची जनरल इक्वेशन आ साधारण ताको कोंती समीकरण एटा को घोसी पकेबे। आपण जदि देखिबे अंगारकाम्ल आ जल सहित मिसुथिला कोठी ना फोटोसिंथेसिस रे एटा थिला कौन ना रिएक्टेंट किंतु श्वसन रे हे जाइछि उत्पादक बा प्रोडक्ट हेछि कि नाही आउ थरे मन रखि देबे टिके मु जूम कमे देउछि एटा को बुझिबे। एटा होछि फोटोसिंथेसिस एटा होछि रेस्पिरेशन। फोटोसिंथेसिस रे जोटा प्रतिकारक अछि से उत्पाद हे जाइछि कि नाही रेस्पिरेशन रे जोटा फोटोसिंथेसिस रो उत्पाद ताहले सेटा हे जाइछि रेस्पिरेशन रो प्रतिकारक कि नाही ताहले एथिरु कन्फर्म हेबे कि फोटोसिंथेसिस आउ रेस्पिरेशन दुईटा विपरीत प्रक्रियाटी अपोजिट माने रिएक्शनटा होची किए ना फोटोसिंथेसिस रो रेस्पिरेशन। परीक्षा रे पढ़िथिबो व्हिच इज द अपोजिट बा एंटागोनिस्टिक रिएक्शन ऑफ रेस्पिरेशन रेस्पिरेशन रो प्रतिक्रियाटार विपरीत प्रतिक्रिया होची आलोक श्लेषण। ताले रेस्पिरेशन रो आपण को मन रखिया को पड़िबो लिखि दैछि रेस्पिरेशन इज द अपोजिट प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस रे जहा जहा घटुचि तार विपरीत प्रतिक्रियाटा रेस्पिरेशन रे घटि थाए। रेस्पिरेशन होची गोटिए काटा बोली कि प्रोसेस काटिबा माने कौन ना भांगिबा खाद्यटा भांगी कि शक्ति मिलुचि कि नै खाद्य को हमें खंड खंड करके काटिबा काटिबारु काटाबोलिक प्रोसेस हेछि जोथिरे फूड रो ऑक्सीडेशन घटुचि कि नाही अम्लजान रो जारण घटुचि कि नाही ऑक्सीडेशन ऑफ फूड रिजल्ट इन द फॉर्मेशन ऑफ एनर्जी। ताले हमरो खाद्य भांगुचि खाद्य रो ऑक्सीडेशन कोन होउचि हमरो अल्टीमेट गोल हमरो लक्ष्यटा कोन रेस्पिरेशन रे ना हमें शक्ति पाइबा जो शक्तिटा पांती खाद्य रु जो शक्तिटा मिले सी एटीपी आकार रे मिलि पारे नहले एनएडीएच आकार रे मिलि पारे। समस्त जानिथिबे एटीपी रो पूरा नाम होची एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट एनएडीपी एनएडीएच रो कोन ना निकोटिनामाइड एडेनाइन डाइन्यूक्लियोटाइड फॉस्फेटेज मिंति पढ़ी कि नाई से एटीपी को कहा जाए यूनिवर्सल एनर्जी करेन्सी ऑफ द सेल। एटीपी को शक्ति मुद्रा बा एनर्जी करेन्सी कहा जाए जोटा कि कार्ल लोहमैन 1929 मसीह रे डिस्कवर करथिले। मन रखि देबे एटीपी को किए डिस्कवर करिसंती तांको नाम होची कार्ल लोहमैन से 1929 मसीह रे एटीपी को डिस्कवर करले।
ताले खाद्य रे आमे शक्ति पाइबा को आकार रे शक्तिटा विभिन्न आकार रे मिली पारे सी एटीपी हे थई पारे नले एनएडीएच हे थई पारे आमर किंतु मुख्य होउची एटीपी आमे जदी एटीपी पाइबा ताले आमुको शक्ति ठीक से मिली चालिला। नेक्स्ट को जीबा आशा कि बुझी होउथिबो टाइप ऑफ रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन टा मुख्यतः होउची विभिन्न प्रकार गोटे सेलुलर रेस्पिरेशन गोटे होउची एक्सटर्नल बा ब्रीदिंग। ए सेलुलर को आमे कहि परिबा इंटरनल रेस्पिरेशन आउ एक्सटर्नल जोटा ब्रीदिंग बा श्वासक्रिया सेटा। सेलुलर माने ए जो रेस्पिरेशन प्रक्रियाटा खाद्य रु शक्ति निर्गत हेबा प्रक्रियाटा सेल बा कोषर भितरे घटिले ताको कोंती सेलुलर बा इंटरनल। इंटरनल माने भितर होउची जदि कोषर बाहर होउची तेतिरे कोषर भूमिका कम थाए ताको आमे एक्सटर्नल कहिबा। आमे एई वीडियो रे मुख्यतः सेलुलर रेस्पिरेशन विषय रे पढ़िबा। सेल माने कोष जानिथिबे कि नहीं कोषर विभिन्न कोष अंगिकारे होथिबो लिखिछि। सेलुलर रेस्पिरेशन टेक्स प्लेस इनसाइड द सेल एटा सेल भितर होउछि। इट इज ए कॉम्प्लेक्स प्रोसेस माने भाबिबे कि आपन खाद्य खाइदेले संग संग शक्ति मिलि जइबो ना एटा ओटे दीर्घ प्रक्रिया कॉम्प्लेक्स प्रक्रिया छोट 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 सब स्टेप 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 देकि हेइ थाए। से सेलुलर रेस्पिरेशन टा विभिन्न प्रकार रे होउची। सेलुलर रेस्पिरेशन पढ़ीबा पूर्वरु आउ दुईटा रेस्पिरेशन पढ़ी देथिबे गोटिया होउची एरोबिक आउ गोटिया होउची आन एरोबिक। एयर माने अम्लजान। अम्लजान रो उपस्थिति रे यदि रेस्पिरेशन टा होउथिबो ता रेस्पिरेशन रो जो जो प्रक्रिया गोटा अम्लजान रो उपस्थिति रे होउथिले प्रेजेंस रे होउथिले ताकु एरोबिक बा वायु उपजीवी श्वसन बोली कहा जाए। जदि सेथिरे अम्लजानर कोनोसी भूमिका नाही एनर्जी तार बाहरी पडुचि खाद्यरु ताको कहा जिवो एनारोबिक बा वायु अपजीवी श्वसन बोली कहा जाए। आमे किंतु आज पढ़िबा सेलुलर रेस्पिरेशन। सेलुलर रेस्पिरेशन माने सेल भितर रेस्पिरेशन टा होउचि। खाद्यटा मा खाद्य कोन ग्लुकोज आमे खाद्य को नेइचंति ग्लुकोज कि नाही ग्लुकोज सहित अम्लजान मिसेइचंति एनर्जी पाइचंति। से ग्लुकोज रु केमिति शक्ति मिलिवो तार विभिन्न प्रक्रिया अछि। फास्ट प्रक्रियाटा होची ग्लाइकोलिसिस। कंप्लीट ग्लाइकोलिसिस आपण एथरे बुझी परिबे कोनोसी भी कन्फ्यूजन रहिबो नाही। वीडियो को कंप्लीट देखिबे यदि पारिबे मेन मेन पॉइंट नोट रे मेंशन करिबे नले पीडीएफ नै जिबे आगे बुझी नेबे। फास्ट बुझिबे तापर पीडीएफ ओरिएंटेड हेबे। ग्लाइकोलिसिस। ग्लाइकोलिसिस गोटे होची को प्रक्रिया ना ग्लाइकोलिसिस सेलुलर रेस्पिरेशन रो फास्ट प्रक्रियाटी माने खाद्य भांगीबा आरंभ करिबो शक्ति देबो तार प्रथम प्रक्रियाटा होची ग्लाइकोलिसिस। ग्लाइकोलिसिस दुईटा ग्रीक शब्द रु आसी गोटे होची ग्लाइकोस आ गोटे होची लिसिस। ग्लाइकोस माने सुगार बा आमे जो पढ़ुं ग्लुकोज। लिसिस माने भांगीबा ताले ग्लुकोजटा जो प्रक्रिया रे भांगुची ताको आमे कहंती ग्लाइकोलिसिस। एतिपाई द प्रोसेस ऑफ सेलुलर रेस्पिरेशन ये गोटे सेलुलर रेस्पिरेशन रो प्रक्रिया कोशीय श्वसन रो प्रक्रिया इन व्हिच सिक्स कार्बन कंपाउंड जोटा ग्लुकोज आम जानते सी सिक्स एच टू एल ओ सिक्स से ग्लुकोजटा भांगी जाऊँ दीटा मलेकुल तीन कार्बन कंपाउंड पाइरुविक एसिड दौर आम कह ग्लाइकोलिसिस। ताने ग्लुकोज गोटे छ अंगारक विशिष्ट कार्बन कंपाउंड जोटा भांगिकी दुईटा तीन अंगारक विशिष्ट कार्बन कंपाउंड पाइरुविक एसिड दौर से प्रक्रियाटा हूँ ग्लाइकोलिसिस। ग्लुकोज भांगिकी पाइरुविक अम्ल दबो। ग्लुकोज छ अंगारक सिक्स कार्बन कंपाउंड है बण को पाइरुविक एसिडटा थ्री कार्बन कंपाउंड ताले पाइरुविक एसिड केतरा सृष्टि हुए दुईटा सृष्टि होउची एथिरे सेटा कहिची। ग्लाइकोलिसिस प्रक्रिया रे कौन हुए ना ग्लाइकोलिसिस रे ग्लुकोजटा भांगिकी पाइरुविक एसिड दौर ग्लुकोज हो जाऊँ कौन ना रिएक्टेंट बा प्रतिकारक पाइरुविक एसिड हो जाऊँ प्रोडक्ट। पाइरुविक एसिड रा संकेत मन रखिदेवे सी थ्री एच फोर ओ थ्री माने से सी एच आउ ओ को नहीं कि से यौगिक कंपाउंडटा तैयारी एलिमेंट सब किए किए मौलिक गुड़ा सी एच ओ मन रखिदे। ताले जो प्रक्रिया रे ग्लुकोजटा भांगिकी पाइरुविक अम्ल दिए से प्रक्रियाटा को कहते ग्लाइकोलिसिस। ये गोटे सिंपल प्रक्रिया नुहे ये भी गोटे लंबा लंबा प्रक्रिया बा स्टेप बाय स्टेप रे हे चल थिबो मन रखि रखि चलिबे ग्लाइकोलिसिस। एबे आसिला इंडिविजुअल स्टडी ऑफ ग्लाइकोलिसिस वेयर डिस्कवर्ड बिटवीन माने ग्लाइकोलिसिस विषय रे व्यक्तिगत रूप रे सब परीक्षा करले किए किए एमडेन मेयर हॉप आउ पारनास ता सहित लिपमैन। एई वैज्ञानिक माने ग्लाइकोलिसिस ऊपर निजर व्यक्तिगत रूप रे परीक्षा निरीक्षा करले सेथि पई ग्लाइकोलिसिस अदर नेम होची ईएमपी पाथवे।
इ माने एमडेन, एम फॉर मेयरहॉफ, पी फॉर पारनास। ताले मन रखी देवे ग्लाइकोलिसिस कौन ग्लूकोज भांगी की दुईटा पायरुविक अम्ल देला से ईएमपी पाथवे जहाँ ग्लाइकोलिसिस है। एटा सेलुलर रेस्पिरेशन कि नाई सेल भितर होतिबो ये सेल रो कोठी हुए ना सेल रो साइटोप्लाज्म भितर हुए। ताहले परीक्षा रे पड़थो धर ये गोटे सेल सेल भितर जो अर्ध तरल पदार्थ अछि साइटोप्लाज्म से अर्ध तरल पदार्थ भितर ग्लूकोजटा भांगी की हमको पाइरुविक अम्ल देथाय। ताले परीक्षा रे पड़थिबो ग्लाइकोलिसिस अकर्स इनसाइड डैश आमे लिखिबा साइटोप्लाज्म साइटोप्लाज्म भितर ग्लूकोजटा भांगी की ग्लाइकोलिसिस हेकि पाइरुविक अम्ल दउचि। एबे आसीबो स्टेप अफ ग्लाइकोलिसिस ग्लाइकोलिसिस विभिन्न माने स्टेप रे हुए ये भी सिंपल प्रक्रिया नहीं हो जे आपण ग्लूकोज बा खाद्य खाई देले से भांगी की पाइरुविक अम्ल दे देबो। ये गोटे लंबा प्रक्रिया आपण ग्लाइकोलिसिस रो एव्री स्टेप को मन रखिया को पड़िबो। मु सिंपल वे रे लिखिछि मो स्टेप को मो नोट को फॉलो करिबे आपण इजीली ग्लाइकोलिसिस को मन रखि पारिबे। ग्लाइकोलिसिस रो दुईटा स्टेप अछि गोटे होछि इन्वेस्टमेंट बा प्रिपेरेटरी फेज आउ गोटे होछि पे ऑफ फेज। आपको डिटेल डिस्कशन करिबा गोटे होची इन्वेस्टमेंट प्रिपेरेटरी फेज आपण एक एटीपी केतेटा इन्वेस्ट करले आउ केतेटा आपण को मिलिले आमे एटीपी कैलकुलेशन करिबा। आउ जत बळे पूरा वीडियो हमरो पार्ट रेस्पिरेशन कंप्लीट हे जीव तार एमसीक्यू भी किछ आमे माने हाई स्कूल टीचर ओरिएंटेड डिस्कशन करिबा मजा लागिवो पढिबा को। फास्ट आसीबो कोन ना प्रथम प्रक्रिया रे कोन हुए ना ग्लूकोज रिएक्ट्स विथ एटीपी इन प्रेजेंस ऑफ मैग्नीशियम टू प्लस आयन। मैग्नीशियम टू प्लस हो एक्टिवेटर एक्टिवेटर माने से केमिकल रिएक्शन टाक इनिशिएट करे एक्टिवेट कर दिए एंड प्रेजेंस ऑफ एंजाइम हेक्सोकाइनेज और ग्लूकोकाइनेज टू फॉर्म ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट एंड एडीपी। इट इज एन इरिवर्सिबल रिएक्शन हियर वन एटीपी इज कंज्यूम्ड। ता माने कौन से कहला बुझे प्रथम आम पाखे ग्लूकोज अच्छी ग्लूकोज भांगीबो स्टेप बाय स्टेप। प्रथम प्रक्रिया रे कौन भांगीबो ना ग्लूकोज गोटे एटीपी सहित मिसिकी ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट तैयारी करे। ताले कौन तैयारी हैला ना ग्लूकोज भांगीला ग्लूकोज रु मिलिला ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट। आम जानी ये गोटे रासायनिक प्रतिक्रिया तार बाम पटे जी थाए सी हूँ प्रतिकारक रिएक्टेंट डाण पटे जी थाए सी उत्पादक बा प्रोडक्ट। ताले इथिरे प्रोडक्ट किए आमको कौन मिलला ना ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट। कहीं ग्लूकोजटा भांगी ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट हुए ना जिते सेल सेल भितर खाद्य जलर दिया हुए आदान प्रदान हुए ग्लूकोजटा खसिकी पलि बाहर सेल को ग्लूकोजटा बाहर सेल को न जापार बोली ग्लूकोजटा ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेटा हो जाए। आपणको मन रखा पड़ो ग्लाइकोलिसिस प्रथम स्टेप हूँ कौन ना ग्लूकोज भांगीबो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट। एथिरे गोटे एटीपी दरकार होउछि कि नाही ताले गोटे एटीपी दरकार हैला। एथिरे एंजाइम किए ए जो रासायनिक प्रतिक्रिया हेबा पई शॉर्ट क्वेश्चन पड़ी पारे व्हिच एंजाइम इज नेसेसरी टू कन्वर्ट ग्लूकोज टू ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट। ग्लूकोज को ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट रे बदलैया पई को एंजाइम रो दरकार एंजाइम रो ना होउछि हेक्सोकाइनेज। ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट हे गला परे सी आउ ग्लूकोज हे परिवो नाही थरे जो प्रक्रिया हम से रिभर्सिबुल ये रिभर्स इरिभर्सिबुल माने सी आउ रिभर्सिबुल हो पार ना पक्ष को फेरी पारना। ताले फर्स्ट स्टेप आपण करबे नोट रे खाली सिंपल मन रखिए ग्लूकोज भांगी ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट दे देला। तापर स्टेप रे कौन हैला आम पाखे कौन अच्छी आमर ग्लूकोजटा बर्तमान ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट हो जाम पाखे से ग्लूकोज आउ ना कौन अच्छे ना ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट अच्छी से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेटटा तार स्ट्रक्चर रे परिवर्तन होकर निजक बदल कि कौन सृष्टि करे ना फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट। ताले सेकेंड स्टेप रे ग्लाइकोलिसिस रो कौन हैला ग्लूकोजटा बदली जाइकि निजक परिवर्तन करके तार स्ट्रक्चरल रीअरेंजमेंट करके तार आइसोमेरिज्म होकर कौन हुए ना फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट हुए। ताले आमर सेकेंड स्टेप रे रिएक्टेंट किए ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट प्रोडक्ट किए ना फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट। ताले कौ एंजाइम रो दरकार अच्छी ना फॉस्फो हेक्सो आइसोमरेज मन रखिए खाली ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेटा फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट रे होउची कौ एंजाइम रो भूमिका अच्छी एथिरे फॉस्फो हेक्सो आइसोमरेज आपण को मन रखिया पड़िबो कौटा कहा देरे बदलुची आउ एंजाइम रो ना कौन अच्छी आपण को कौटी खोजिया दरकार ना मु सब कौन करछी नोट भलिया बने के आनीची। एबे आसीबा तृतीय प्रक्रिया को आम पाखे कौन थिला प्रथमे ग्लूकोज थिला
ग्लुकोज भांगिकी ग्लुकोज सिक्स फसफेट हो गला। ग्लुकोज सिक्स फसफेटा भांगिकी फ्रुक्टोज सिक्स फसफेट हो ना, बर्तमान आम पाखे कौन अच्छी फ्रुक्टोज सिक्स फसफेट अच्छी। से फ्रुक्टोज सिक्स फसफेटा इज फसफोराइलेटेड मान एटीपी आउ थे ता सहित जोड़ी है कौन तैयारी कर ना फ्रुक्टोज वन सिक्स डाइफसफेट। आप आगुरु गोटे एटीपी व्यवहार होता एटी द्वितीय एटीपी व्यवहार हो गला। ताले एंजाइम किए एथिरे एंजाइम होची काइनेज मन रखा पड़ो। फ्रुक्टोज सिक्स फसफेट रु फ्रुक्टोज वन सिक्स बाई फसफेट हाबापाई कौ एंजाइम रो भूमिका ना काइनेज एंजाइम रो भूमिका एथिरे गोटे एटीपी व्यवहार हो जाऊँगी। ताले ए पर्यंत एटीपी दुईटा व्यवहार होती कि ना आम पाखे कौन मिलला फ्रुक्टोज वन सिक्स बाई फसफेट मिली कि ना। से फ्रुक्टोज वन सिक्स बाइफसफेटा भांगिजी दुईटा जिनस कै गोटे हूँ डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फसफेट आउ गोटे हूँ ग्लिसेराल्डिहाइड थ्री फसफेट। मन रखीदे फ्रुक्टोज वन सिक्स बाइफसफेटा भांग दुईटा कंपाउंड तैयारी कैसे स्टेप बै स्टेप चली ग्लुकोज रु ग्लुकोज सिक्स फसफेट ग्लुकोज सिक्स फसफेट रु फ्रुक्टोज सिक्स फसफेट फ्रुक्टोज सिक्स फसफेट रु फ्रुक्टोज वन सिक्स बाइफसफेट तापर फ्रुक्टोज वन सिक्स बाई फसफेटा भांगिकी कौन देला ना डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फसफेट आउ ग्लिसेराल्डिहाइड थ्री फसफेट। एंजाइम ताले कोई जिनसटा थिला रिएक्टेंट किए प्रोडक्ट किए आम मन रखिले ताले कोई एंजाइम रो भूमिका एंजाइम रो भूमिका ना होची आल्डोलेज। ताले परीक्षा पड़ी थी ग्लुकोज वन सिक्स बाई फसफेटा डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फसफेट आउ ग्लिसेराल्डिहाइड थ्री फसफेट हाबापाई कौ एंजाइम रो भूमिका अच्छी ना आल्डोलेज। यही चारिटा स्टेप रु प्रिपारेटोरी फेज सरीगला। ताले प्रिपारेटोरी फेज रे कौठ कौन घटला ग्लुकोजटा भांगिकी ए दुईटा जिनस कि ना एम सर्ट क्वेश्चन पढ़ीपे एमती पड़ थ प्रिपारेटोरी फेज रे केतेटा एटीपी व्यवहार होती दुईटा एटीपी पर्यंत व्यवहार होती कि ना। प्रिपारेटोरी फेज रे दुईटा एटीपी रो व्यवहार हुए ग्लुकोजटा भांगिकी डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फसफेट आउ ग्लिसेराल्डिहाइड थ्री फसफेट तैयारी होची। नेक्स्ट को आसीबा आम पाखे कौन अच्छी ना ग्लिसेराल्डिहाइड थ्री फसफेट बाकी थ्री फसफो ग्लिसेराल्डिहाइड कहते एटा पुणी एटीपी सहित मिसिकी कौन तैयारी करे ना वन थ्री बाई फसफो ग्लिसेरिक एसीड होती एथिरे गोटे एन ए डी एच टू सृष्टि हेला। नुआ जिनस मन रखिबे आम पाखरे कौन थिला ना डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फसफेट आउ ग्लिसेराल्डिहाइड थ्री फसफेट थिला। से ग्लिसेराल्डिहाइड थ्री फसफेटा चेंज है कि कौन तैयारी कला ना वन थ्री बाइफसफो ग्लिसेरिक एसीड एथिरे कौ एंजाइम रो भूमिका अच्छी एंजाइम होची थ्री फसफो ग्लिसेराल्डिहाइड डिहाइड्रोजिनेज। मन रखीदे थ्री फसफो ग्लिसेराल्डिहाइडा भांगिकी वन थ्री बाइफसफो ग्लिसेरिक एसीड होती एन ए डी एच टू सृष्टि हेला आउ एथिरे कौ एंजाइम रो भूमिका एंजाइम रो ना कौन सृष्टि होती कौन सृष्टि इतनी इंपोर्टेंट। ताले थ्री फसफो ग्लिसेराल्डिहाइड डिहाइड्रोजिनेजटा थ्री फसफो ग्लिसेराल्डिहाइड को बदल कि वन थ्री बाइफसफो ग्लिसेरिक एसीड में परिणत करे। ताले आम पाखे कौन मिलला ना वन थ्री बाइफसफो ग्लिसेरिक एसीड। नेक्स्ट को आसवा वन थ्री बाइफसफो ग्लिसेराल्डिहाइडा एक कथा से सी कौन कै ना कौधे बदली जाए ना थ्री फसफो ग्लिसेरिक एसीड में बदली जाए एथिरे दुईटा एटीपी तैयारी हुए आगुरु दुईटा एटीपी व्यवहार होता एटी किंतु नुआ दुईटा एटीपी तैयारी हेला। ताले एथिरे कौ एंजाइम रो भूमिका अच्छी एंजाइम होची फसफो ग्लिसेरो काइनेज। मन रखिबे वन थ्री बाइफसफो ग्लिसेराल्डिहाइडटा बदली की तैयारी करुची कौन ना थ्री फसफो ग्लिसेरिक एसीड एथिरे कौ एंजाइम रो भूमिका अच्छी ना फसफो ग्लिसेरो काइनेज आउ एथिरे केतेटा एटीपी तैयारी होची दुईटा एटीपी तैयारी हेला। ताले आम पाखरे कौन अच्छी ना नुआ जिनस तैयारी होची थ्री फसफो ग्लिसेरिक एसीड थ्री फसफो ग्लिसेरिक एसीडटा बदली जीव टू फसफो ग्लिसेरिक एसीड रे कौ एंजाइम ना फसफो ग्लिसेरिक म्यूटेज म्यूटेशन माने परिणत हेब से तीन नंबर लगीला तार फसफेट दुई नंबर को पलि खाली स्टेप बाय आप लिखि पकड़े खातार गोटे स्टेप बाय स्टेप प्रथम गोटे बड़ खातार नोट बनईदे फास्ट ग्लुकोज रु ग्लुकोज सिक्स फसफेट एमती स्टेप बाय स्टेप लिखिकी आसिकी पहुँचे थ्री फसफो ग्लिसेरिक एसीड रु टू फसफो ग्लिसेरिक एसीड तैयारी होती बर्तमान टू फसफो ग्लिसेरिक एसीडटा बदली जाऊँगी क्या देना फसफो एनल पाइरुविक एसीड जहाँ को पीईपी गोली कहते
ତାହେଲେ ଏଞ୍ଜାଇମ୍ କିଏ ନା ଇନୋଲେଜ୍, ଏଥିରେ ଗୋଟିଏ ୱାଟର ବାହାରି ଯାଏ, ଏନୋଲେସନ୍ ବୋଲି କୁହନ୍ତି, ସେ ଏନୋଲେସନ୍ରୁ ଇଏ ଏଞ୍ଜାଇମ୍ର ନାଁ ଏନୋଲେଜ୍ ହେଇଛି। ଏଏସ୍ଇ ଲାଗିଛି ମାନେ ଏଞ୍ଜାଇମ୍ ହେଇଥିବ। ତାହେଲେ ଟୁ ଫସ୍ଫୋ ଗ୍ଲିସେରିକ ଏସିଡ଼୍ଟା ଫସ୍ଫୋଏନଲ୍ ପାଇରୁଭିକ ଏସିଡ଼୍ ତିଆରି କଲା। ଏଞ୍ଜାଇମ୍ କିଏ ନା ଏନୋଲେଜ୍। ନେକ୍ସଟକୁ ଯିବା, ଏବେ ଆମ ପାଖରେ କ'ଣ ଅଛି ନା ଫସ୍ଫୋଏନଲ୍ ପାଇରୁଭିକ ଏସିଡ଼୍। ସେ ଫସ୍ଫୋଏନଲ୍ ପାଇରୁଭିକ ଏସିଡ଼୍ରୁ ପାଇରୁଭିକ ଏସିଡ଼୍ ମିଳିଲା, ଏଥିରେ କ'ଣ ହେଇଛି ନା ଏଥିରେ ଦୁଇଟା ଏଟିପି ତିଆରି ହେଇଛି। ଆଗରୁ ଦୁଇଟା ଏଟିପି ତିଆରି ହେଇଥିଲା, ଏବେ ଦୁଇଟା ଏଟିପି ତିଆରି ହେଇଗଲା। ଆମକୁ କ'ଣ ମିଳିଲା ଶେଷରେ ନା ପାଇରୁଭିକ ଏସିଡ଼୍ ମିଳିଲା। ଆମର କ'ଣ ମିଳିବାର ଥିଲା ନା ଗ୍ଲୁକୋଜ୍ ଭାଙ୍ଗିକି ପାଇରୁଭିକ ଏସିଡ଼୍ ମିଳିବାର ଥିଲା କି ନାହିଁ, ମିଳିଗଲା। ବିଭିନ୍ନ ଷ୍ଟେପ୍ ବାଇ ଷ୍ଟେପ୍ରେ ମିଳିଛି, ଏଇଟାକୁ ମନେ ରଖିଦେବେ। ଯେଉଁଠି ଆମର ପ୍ରିପାରେଟୋରୀ ସେ ଷ୍ଟେଜ୍ ସରିଲା, ତା ପରଠାରୁ ଆରମ୍ଭ ହେଇଛି ପେ ଅଫ୍ ଫେଜ୍, ସେଇଟାକୁ ଆମେ ଭଲସେ ପଢ଼ିବା। ତାହେଲେ ଆପଣ ଏତିକି ବୁଝିଲେ କି ଆମର ଦୁଇଟା ଏଟିପି କ'ଣ ହେଇଛି ନା ବ୍ୟବହାର ହେଇଛି, ଆଉ ଚାରିଟା ଏଟିପି ତିଆରି ହେଇଛି। ଦୁଇ ଦୁଇଟା ଦୁଇ ଦୁଇଟା ଏଟିପି, ଚାରିଟା ଏଟିପି ତିଆରି ହେଇଛି। ଭିଡ଼ିଓକୁ ଆଉ ଥରେ ଦେଖିବେ, କ୍ଲିଅର୍ ହେଇଯିବ। ସେ କହିଲା କି ଗ୍ଲାଇକୋଲିସିସ୍ର ଦୁଇଟା ଫେଜ୍ ଅଛି, ଗୋଟିଏ ଇନଭେଷ୍ଟମେଣ୍ଟ ଫେଜ୍ ବା ତାକୁ ଆମେ କହିପାରିବା, ଆଉ ଗୋଟିଏ ହେଉଛି ପେ ଅଫ୍ ଫେଜ୍। ଗୋଟିଏ ହେଲା ଇନଭେଷ୍ଟମେଣ୍ଟ, ଆଉ ଗୋଟିଏ ପେ ଅଫ୍ ଫେଜ୍। ସେ ଇନଭେଷ୍ଟମେଣ୍ଟ ଫେଜ୍ର ଅଦର ନେମ୍ ହେଉଛି ପ୍ରିପାରେଟୋରୀ ଫେଜ୍ ବା ଏଣ୍ଡୋର୍ଗନିକ୍ ଫେଜ୍, ଏଣ୍ଡୋର୍ଗନିକ୍ ଫେଜ୍ ବା ତାକୁ ଏକ୍ସୋଜ୍ ଫେଜ୍ ବୋଲି କହିପାରିବା, ଯେଉଁଟାରେ ଏଟିପି ବ୍ୟବହାର ହୋଇଥାଏ। ଏଟିପି ଦୁଇଟା ବ୍ୟବହାର ହୋଇଥିଲା କି ନାହିଁ, ବ୍ୟବହାର ହୋଇଥିଲା। କିନ୍ତୁ ପେ ଅଫ୍ ଫେଜ୍ ବା ତାକୁ ଅକ୍ସିଡେଟିଭ୍ ଫେଜ୍ କୁହନ୍ତି, ତାକୁ ଏକ୍ଜର୍ଗୋନିକ୍ ଫେଜ୍ ବୋଲି କୁହନ୍ତି ବା ଟ୍ରାଇଓଜ୍ ଫେଜ୍ ବୋଲି କୁହନ୍ତି, ଏଥିରେ ଏଟିପି ତିଆରି ହେଉଛି। ମନେ ରଖିଦେବେ, ଗ୍ଲାଇକୋଲିସିସ୍ର ରିଆକ୍ସନ୍ଟାକୁ ଭଲସେ ଦେଖାଇ ଦେଉଛି, ଆପଣ ବୁଝିପାରିବେ। ଗ୍ଲାଇକୋଲିସିସ୍ର ଯେଉଁଠି ମୁଁ ଲେଖିଛି ଦେଖନ୍ତୁ, ଫାଷ୍ଟ ଷ୍ଟେପ୍ ଗଲା ଷ୍ଟେପ୍ ୱାନ୍, ଏଇଟା ଷ୍ଟେପ୍ ଟୁ, ଷ୍ଟେପ୍ ଥ୍ରୀ, ଷ୍ଟେପ୍ ଫୋର୍। ଷ୍ଟେପ୍ ଫୋର୍ରୁ ସରିଯାଉଛି କି ନାହିଁ ପ୍ରିପାରେଟୋରୀ ଫେଜ୍, ମାନେ ପ୍ରଥମ ଚାରିଟା ଷ୍ଟେପ୍ ଯାକ ପ୍ରିପାରେଟୋରୀ ଫେଜ୍ରେ ଯାଉଛି, ବାକିଗୁଡ଼ା ସବୁ କେଉଁଥିରେ ଯିବ ନା ବାକିଗୁଡ଼ା ପେ ଅଫ୍ ଫେଜ୍ରେ ଯିବ, ଯେଉଁଟା ମୁଁ କହିଲି। ଏବେ ଆସିଲା କ'ଣ ନା, ଏବେ ଆସିବ ଏନର୍ଜି କାଲକୁଲେସନ୍, ଏଇଟା ହେଉଛି ଭେରି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍। ତାହେଲେ ଏନର୍ଜି କାଲକୁଲେସନ୍ କରିବା, ଆମର ପ୍ରିପାରେଟୋରୀ ଫେଜ୍ରେ ଦୁଇଟା ଏଟିପି ବ୍ୟବହାର ହେଇଥିଲା। ଆପଣ କ'ଣ କରିବେ ନା PDF ବା ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିକି ନୋଟ୍ ଯଦି ବନେଇଥିବେ ଲେଖିବେ, ଦୁଇଟା ଏଟିପି ବ୍ୟବହାର ହେଇଛି, ପ୍ରଥମେ ଗୋଟିଏ, ତିନି ନମ୍ବରରେ ଗୋଟିଏ। ପେ ଅଫ୍ ଫେଜ୍ରେ ଚାରିଟା ଏଟିପି ତିଆରି ହେଲା କି ନାହିଁ, ଦୁଇ ଦୁଇଟା ଚାରିଟା ଏଟିପି ତିଆରି ହେଲା, ଆଉ ତା ସହିତ ଦୁଇଟା NADH ବି ତିଆରି ହେଇଛି। NADHରୁ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଏଟିପି ବାହାରିବ ନାହିଁ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଗ୍ଲାଇକୋଲିସିସ୍ର ପରେ ପରେ NADHଟା ଡାଇରେକ୍ଟଲି ବାହାରି ନଥାଏ, ଆଉ ଗୋଟିଏ NADHରୁ ପାଖାପାଖି 2.5 ବା ତିନିଟା ଏଟିପି ବାହାରେ ବୋଲି କୁହନ୍ତି। ଆମର ଏଟିପି କଥା ପଡ଼ିଛି, NADHକୁ ଛାଡ଼ିଦେବେ। ତାହେଲେ ପ୍ରିପାରେଟୋରୀ ଫେଜ୍ରେ ଦୁଇଟା ଏଟିପି ମିଳିଛି ବା ଦୁଇଟା ଏଟିପି ବ୍ୟବହାର ହେଇଛି, ମିଳିଛି ଆମକୁ ଚାରିଟା ଏଟିପି। ତାହେଲେ ବଳିଲା କେତେ, 4 - 2 = 2। ତାହେଲେ ଚାରିଟା ଏଟିପି ଆମର ତିଆରି ହେଇଥିଲା, ଦୁଇଟା ବ୍ୟବହାର ହେଇଗଲା, ବଳି ପଡ଼ିଲା କେତେ, ନେଟ୍ ଆମ ପାଖରେ କେତେ ଅଛି ନା ନେଟ୍ ବଳି ପଡ଼ିଛି ଦୁଇଟା ଏଟିପି। ତାହେଲେ ଗ୍ଲାଇକୋଲିସିସ୍ ପ୍ରକ୍ରିୟାରେ ଗ୍ଲୁକୋଜ୍ଟା ଭାଙ୍ଗିକି ପାଇରୁଭିକ ଅମ୍ଳ ଦେଲା, କେତେଟା ପାଇରୁଭିକ ଅମ୍ଳ, ଦୁଇଟା ପାଇରୁଭିକ ଅମ୍ଳ, C3H4O3। ସେଇ ପାଇରୁଭିକ ଅମ୍ଳ ସହିତ କେତେଟା ଏଟିପି ବାହାରୁଛି ନା ଦୁଇଟା ଏଟିପି ବାହାରୁଛି, ଏତିକି ହେଉଛି ଗ୍ଲାଇକୋଲିସିସ୍ ପ୍ରକ୍ରିୟା। ଯଦି ଆପଣ ଭିଡ଼ିଓ ପସନ୍ଦ ଆସିଥିବ ଡେଫିନେଟଲି ଲାଇକ୍ କରିବେ। ତାପରେ ପରେ ଆମେ ଆଣିବା କ୍ରେବ୍ ସାଇକଲ, ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ଟ୍ରାନ୍ସପୋର୍ଟ ସିଷ୍ଟମ୍, ଯାହା ବି ଅଛି ସାରିଦେବା। ଧନ୍ୟବାଦ।